आपकी मम्मी आपको गले लगा लेगी ऐसे गैजेट्स को देखने के बाद, पर स्कूल में पढ़ते हो तो लाइक करना, कॉलेज में हो तो सब्सक्राइब जरूर से कर देना। नंबर 1, इस शानदार ब्रश को घर पर लाकर उसके अंदर वॉशिंग लिक्विड डालकर जैसी प्रेस करोगे तो इससे शानदार लिक्विड निकलेगा और उससे आप अपने बर्तन वगैरह को आसानी से साफ कर सकते हो। नंबर 2, ये एक कमाल का इलेक्ट्रिक लाइटर है जिससे आपको बाकी लाइटर लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि ये कभी भी खत्म नहीं होगा और इसे एक बार चार्ज करके आप आराम से घर के गैस वगैरह को जला सकते हो। नंबर 3, इस चॉपर की मदद से आप फल फ्रूट वगैरह के छिलके को आराम से उतार सकते हो, साथ ही उन्हें काट भी सकते हो और इन सभी को खरीदने का लिंक यहाँ पर मौजूद है।